अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? कैसे हैं सब? ठीक है। आज मैं तो दिखाने रहा हूँ जो सा मौसम ख़राब हो रहा है हमारी बस्ती हमारा गांव में, तो आंधी हवा फुल तेज़ चल रही है। तो इसका वाला तो मैं तो कोई विजिट करवा रहा हूँ, तो इसलिए आज तक देखो क्या है हवा अगर तो गुबार यही तो फ़िलहाल कुछ कम हो गया, नहीं तो जो देख रहे हो गर्द बहुत गर्द गुबार हो गया। यह हुआ सिर्फ गांव का नज़ारा, ये सिर्फ गांव वाले महसूस कर सका। पेंडुआ ना के पता, शहरिया ना के पता के हो देखना रे कैसा मौसम हो रहा है। या देखो गर्द गुबार, फुल गर्द गुबार, कोई चीज़ नज़र नहीं आती, इतना गर्द गुबार, मिट्टी मिट्टी बिल्कुल मिट्टी है मिट्टी। हर पासा मौसम इतना ख़राब होना रहा है, बारिश के चांसेस हैं। अगर कोई बारिश वगैरह हो तो उसका भी कोई लोग अपलोड करेंगे, तो विजिट शीजिट करवाएंगे तब ना। तो मैं गाँव का विजिट शीजिट करवा दिया कि इतना गर्द गुबार हो रहा, इसलिए आज था। बाकी तो हम और भी दिखावांगे, बाकी नेक्स्ट व्लॉग में तो हमने कोई बारिश वगैरह आई तो इम्कान है तो उसका वाला था। ओके, इसका वाला तो कोई दिखावांगे। ओके गाइस, फिर अल्लाह हाफिज़। गांव का तो हमने मंजर तो देख लिया हमारे का, कैसा गांव लग गया। कमेंट्स में बता दे करो और लाइक शेयर मार दे रहे करो। गरीबा ना पता चला कोई भी को फॉलो मालो करा तो सपोर्ट भी है गरीबा का इस हवाले का। कैसी ठंडी हवा चल रही है, चेक करो हवा की लहर कैसी गुंजन आ रही है।